खबर चक्रवाती तूफान दितवाह से जुड़ी है, जिसने तमिलनाडु और विशेष रूप से चेन्नई के कुछ हिस्सों में भारी बारिश और बाढ़ का कारण बना दिया है। यहाँ इस खबर का सही स्पष्टीकरण दिया गया है। चक्रवाती तूफान दितवाह का असर। मूल कारण। भारी बाढ़ का मुख्य कारण दितवाह नामक चक्रवाती तूफान है, जो बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न हुआ और उत्तरी तमिलनाडु पुडुचेरी तटों के पास केंद्रित था। प्रभाव। इस तूफान के कारण तमिलनाडु और पुडुचेरी के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई, जिसके चलते चेन्नई जैसे निचले इलाकों में जलभराव और बाढ़ की स्थिति बन गई। नुकसान। तमिलनाडु में कुछ लोगों की मौत की खबरें हैं, जैसे दीवार गिरने और बिजली का झटका लगने से। कई मवेशियों की जान गई है और झोपड़ियों को नुकसान पहुंचा है। खेती को भी काफी नुकसान हुआ है। चेतावनी और बचाव कार्य। मौसम विभाग IMD ने तमिलनाडु, पुडुचेरी और आसपास के राज्यों के लिए रेड अलर्ट और अन्य चेतावनियां जारी की थीं। NDRF, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, और SDRF, राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल की टीमें बचाव और राहत कार्यों के लिए तैनात की गई हैं। एहतियात के तौर पर कई उड़ानें रद्द करनी पड़ी और लोगों से सुरक्षित स्थानों पर रहने की अपील की गई। श्रीलंका पर सबसे बड़ा असर। ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि दितवाह तूफान ने भारत से पहले श्रीलंका में भयंकर तबाही मचाई थी, जहां बड़ी संख्या में लोगों की मौत हुई है। आंकड़े अलग अलग रिपोर्टों में 120 से 200 तक हैं। हजारों लोग प्रभावित हुए और विस्थापित हुए। भारत ने भी ऑपरेशन सागर बंधु के तहत श्रीलंका को सहायता पहुंचाई थी। संक्षेप में, चेन्नई में भारी बाढ़ चक्रवाती तूफान दितवाह के कारण हुई भारी बारिश का परिणाम है। பாட்டி பத்திரமா இருங்க. எதுனா ஒண்ணா நாங்க வரோம், ஒண்ணுட்டோம்னா நாங்க வரோம் அப்படி சொல்லுங்க. அட்லீஸ்ட் நான் கூப்பிடுறேன். बड़े